हेलो दोस्तों, आज मैं आपको हनी टच सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो डाबर कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये एक शुगर फ्री सिरप है जो डायबिटीज़ के मरीज़ भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिस किसी को भी खांसी आदि की समस्या हो वो इस सिरप का प्रयोग कर सकता है। कोई भी दवा यूज करने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को फॉलो करें, कमेंट करें। थैंक यू।